हम्म। अरे मम्मा, ये क्या बना रही हो इतनी सारी ग्रीन वेजिटेबल से? मैं आज मसाला मैगी बना रही हूँ। आपको बहुत पसंद है ना? हाँ, मुझे बहुत पसंद है क्योंकि ये बहुत टेस्टी होती है। मैं भी सीख लूँ? ठीक है, चलो चलो सीखते हैं मसाला मैगी। थैंक यू। अच्छा, तो सबसे पहले हमें वेजिटेबल्स कट करने हैं। जैसे मैंने ऑनियन को बिल्कुल बारीकी कट कर लिया है, और ये कैप्सिकम, ग्रीन कैप्सिकम, कैरेट, टमाटर, थोड़ी सी मिर्ची डालेंगे, आपको ज़्यादा पसंद नहीं है ना, देन गार्लिक। फिर मैंने पैन को गरम कर रखा है। फिर सबसे पहले हम ऑयल डालेंगे। जैसे ही ऑयल गरम हो जाएगा, फिर हम फटाफट गार्लिक डालेंगे। फिर जैसे ही गार्लिक हल्का सा हो जाएगा, इसको हम बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे, हम हमारा ऑनियन डाल देंगे फटाफट। ये और अभी हम फुल आंच पे रखेंगे। फिर हम अपना कैप्सिकम एंड कैरेट को डालेंगे। हल्का सा सॉल्ट डाल देंगे। अभी हमें बहुत ज़्यादा नहीं करना है, और हम अभी इसी टाइम पर टमाटर डालेंगे। अभी हम थोड़ा सा चिली पाउडर डालेंगे, और थोड़ी सी हम इसमें धनिया पाउडर, और ये हम लोग सॉस डालेंगे इसमें। फिर आप मैगी मसाला डाल दीजिए। फिर हम तुरंत ही पानी डाल लेंगे। फिर हम इसमें मैगी डाल देंगे। और इसको बॉईल होने तक वेट करेंगे। अभी हमारा मैगी बॉईल हो गया है। हम इसमें गार्निशिंग के लिए धनिया पत्ता डाल देंगे, बारीक काट के।
थोड़ा सा मैं उसमें सूप ही रखूँगी, मतलब थोड़ा सा पानी रखूँगी मैगी में, ताकि वो भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए इतना सुंदर मैगी हो गया। मैं आपके लिए मेवान, मैं आपके लिए अभी निकाल के लिए, बेटा आपके लिए मैं अभी मैगी निकाल रही हूँ। वाह, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मैं खा रही हूँ। अभी हम बंद कर देते हैं। वाह, इतनी अच्छी मैगी। ये रही आपकी, खा के बताओ। चलो खाते हैं। बहुत ही गरम गरम आप अगर एंजॉय करोगे तो बहुत अच्छी लगेगी। बहुत अच्छी है, बहुत। चलो एन्जॉय योर मैगी। थैंक यू फ्रेंड्स। बाय।